Chapter 7 The Selfish Giant. Once upon a time, there was a giant who made a beautiful garden. Children used to come to play there, but the giant didn't allow them to play there and built a high wall all around it. Read more to find out what happens after. ये कहानी एक बहुत बड़े से दानव के बारे में है, जिसका एक बहुत सुंदर सा बागीचा था। उसमें बच्चों को खेलना बहुत पसंद था, लेकिन जो जाइंट जो दानव था उसे बच्चों का खेलना बिल्कुल पसंद नहीं था। वो किसी को भी अपने गार्डन में आना नहीं देता था। तो चलिए कहानी पढ़ते हैं और देखते हैं क्या होता है। Every afternoon, the children played in the giant's garden. It was a lovely garden with soft green grass, beautiful flowers like stars, and 12 peach trees that in the springtime broke out into pink blossoms. The birds sat on the tree and sang sweetly. How happy we are here, said the children. हर दोपहर को वहाँ बच्चे खेलने आया करते थे। उस जाइंट के गार्डन में हर दोपहर को वहाँ बच्चे खेलने आते थे। वो गार्डन बहुत सुंदर था। मखमली घास थी, खूबसूरत से फूल भी खिलते थे उसमें, जो बिल्कुल सितारों जैसे चमकते थे। वहाँ पे 12 पीच एक फ्रूट होता है, उसके पेड़ भी थे, जो स्प्रिंग के मौसम में, स्प्रिंग मतलब वसंत ऋतु जो सर्दी के बाद आती है, उस मौसम में उस पेड़ों पर भी गुलाबी फूल खिलते थे और उन पेड़ों पर चिड़िया भी चहचहाया करती थी। बच्चे कहते हैं हाउ हैप्पी वी आर हियर। बच्चे खुद से कहते हैं कि हम यहाँ पे बहुत खुश हैं खेलने में। वन डे द जाइंट केम बैक। एक दिन वो दानव वापस आ जाता है। He had been to visit his friend and had come back after 7 years. वो अभी तक अपने एक दोस्त के यहाँ गया हुआ था, अब वो वहाँ से वापस लौट कर आता है 7 साल बाद। When he arrived, he saw the children playing in the garden. जब वो वहाँ से वापस आता है, वो बच्चों को वहाँ खेलता हुआ देखता है। What are you doing here? He shouted and the children ran away. वो जैसे ही बच्चों को वहाँ खेलता हुआ देखता है, वो चिल्ला के पूछता है, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? जैसे ही वह दानव वो जाइंट चिल्लाता है, सभी बच्चे डरकर भाग जाते हैं। This is my garden, said the giant, and I will allow nobody to play in it but myself. वो जाइंट कहता है, वो इतना मतलबी होता है, वो इतना खुदगर्ज होता है। सेल्फिश मीन्स मतलबी। वो इतना मतलबी होता है, कहता है ये मेरा गार्डन है, ये मेरा बगीचा है, यहाँ सिर्फ मैं खेलूँगा, मैं और किसी को यहाँ खेलने नहीं दूँगा। सो ही बिल्ट अ हाई वॉल ऑल अराउंड इट एंड पुट अप अ नोटिस। तो क्योंकि वो ये नहीं चाहता यहाँ कोई और खेले, वो उसके आसपास खूब ऊंची दीवारें बना देता है और एक नोटिस लगाता है कि यहाँ कोई भी ना आए। He was very selfish giant. वो बहुत खुदगर्ज था। The poor children had now no place where to play. अब उन बच्चों के पास भी खेलने के लिए कोई जगह नहीं थी। Then spring came and there were blossoms and birds everywhere. फिर जब वसंत का मौसम आता है, तब हर जगह फूल खिलते हैं, चिड़िया भी चहचहाती हैं। But in the selfish giant's garden, it was still winter. लेकिन उस दानव के, उस जाइंट के बागीचे में अभी भी सर्दी थी। अब यहाँ पे एक हाइपरबोल यूज़ करा गया है कि हर जगह फूल खिल रहे थे, खुशियाँ थी। यहाँ पे स्प्रिंग केम एंड ब्लॉसम्स मीन्स हर जगह खुशियाँ थी, सब कुछ था। पेड़ों पे फूल खिल रहे थे, फल लग रहे थे, लेकिन उस जाइंट के गार्डन में अभी भी सर्दी थी। सर्दियों के मौसम में जनरली पेड़ों की पत्तियाँ गिर जाती हैं और बर्फ़ जमने के कारण कोई भी फूल नहीं लगता है। द बर्ड डिड नॉट सिंग इन इट एज देयर वर नो चिल्ड्रन। उन पेड़ों पे भी, क्योंकि जाइंट के गार्डन में सर्दी थी, वहाँ पे कोई चिड़िया भी नहीं थी। वो इसलिए क्योंकि वहाँ बच्चे खेल नहीं रहे थे। एंड द ट्री फॉरगॉट टू ब्लूम। पेड़ भी जैसे मानो भूल गए थे कि उनके ऊपर फूल भी आते हैं। ओनली द स्नो एंड द फ्रॉस्ट वर हैप्पी।
यहाँ पे स्नो और फ्रॉस्ट को पर्सोनिफाइड करा गया है, मतलब एक आदमी की तरह बोला कि बस स्नो, बर्फ़ और फ्रॉस्ट, ओस, सिर्फ यही खुश थे क्योंकि वो उस गार्डन में अभी भी थे। स्प्रिंग हैज़ फॉरगॉटन दिस गार्डन, वसंत ऋतु उस बागीचे में आना भूल गई थी। They cried, so we will live here all year round. स्नो एंड फ्रॉस्ट कहते हैं तो फिर इस तरीके से हम हमेशा यहीं रहेंगे, मतलब इस गार्डन में हमेशा सर्दी ही रहेगी। The snow covered up the grass with her white cloak and the frost painted the trees silver. पूरी घास बर्फ से ढकी हुई थी और पेड़ भी बर्फ से जम गए थे। I hope the spring comes soon, said the giant as he looked at his cold garden. जाइंट जब अपने गार्डन को देखता है, अपने बागीचे को देखता है, तो वो कहता है मैं आशा करता हूँ कि इस गार्डन में, इस बागीचे में भी वसंत ऋतु जल्द से जल्द आ जाए। बट द स्प्रिंग नेवर केम, नॉर समर और ऑटम। उस बागीचे में ना तो कभी स्प्रिंग, ना ही वसंत ऋतु आई और ना ही गर्मी। सो इट वॉज ऑलवेज विंटर देयर। इस तरीके से वहाँ हमेशा सर्दियाँ ही थीं।